जगह बना रहे हैं बस, कलेक्शन में थोड़ी बहुत जगह मिल जाए हमारे। क्या चाह रहे हैं लोग? चाबी उस्ताद के पास थी। जी भाई, गाड़ी पहले नीचे बैठती थी ना। हाँ अभी वो नहीं बैठती है। हाँ, अभी ये हाई पे बिठाना पड़ता है इसको, बिठाना पड़ता है, बैठाना पड़ता है। वरना जब ये गाड़ी तैयार होगी ना फिर इसको देखें। जब गाड़ी चलती थी ना, चलते हुए जो है ना, जब इसको जरूरत पड़ती थी वो खुद आ जाती थी वापस ऊपर हो जाती थी। अगर ऊपर करके चलाते थे ना तो ये वापस चलते हुए खुद ही नीचे हो जाती थी जहाँ इसको जरूरत पड़ती थी। स्टीयरिंग पकड़ इधर, स्टीयरिंग पकड़ के यार मेरे बड़ा गंदा निजाम दिया हम इतना देखभाल के बोल रहे थे, हमारा ये डर है हमारे भी पटनी हो जाएगा। इसको नीचे नीचे का नहीं, पूरी बीच जो ऊपर का कनेक्शन खोला वो निजाम थोड़ा सा आउट है। पुरानी वाली में इतना सीन नहीं थी, जो नए मॉडल है ना इतना थोड़ा में इलेक्ट्रॉनिक आइटम आ जाए ना वो कर दिया था मैंने पहले ही सीधा। पहले सीधा कर दिया था।
चल जाता है। वो मैंने निकाल के बाहर रख दिया। पुलिस वाले ना पुलिस वाले भी है। लाल कलर का चिट्टा और पीले कलर का तकरीबन 50 से ज़्यादा बनता है। हाँ इधर खड़े डब्बे लगाए हुए। क्या प्लास मांग रहे हो? 10 का 12 10 की टामी। उसके पीछे सारा कुछ खोलना। तो ये कवर के बगैर नहीं खुलेगा? नहीं आएगी बाहर तो आ जाएगी, अभी इधर आएगी नीचे फिर कवर। हाँ इससे बेहतर है पहले ही खोल लो। चलो अच्छी बात है। वो पट्टी खुली किसके नीचे नट होगा? रुक जाओ, ये ऊपर वाला निकालो। ये वाला, हाँ ये निकालो। इसमें से खींचो बाहर, ये आ जाएगा बाहर। नहीं बल्कि रुको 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 रुको, पहले ये पट्टी खोलो, पट्टी खोलो। ये अलग है, पट्टी खोलो, पट्टी खोलो। ये होगा इसके नीचे नट लगा हुआ है। हाँ नट लगा हुआ है। गैस का भी नट यहाँ है। इसका अलग से नट है। वापसी जब बिठाओगे ना, बस ये ग्रिपों का ध्यान करना। कोई एक चीज़ हो।
हमारे पास, उसका बच्चा काम करता है, बोले 10,000 रुपये। हाँ तो भाई कोरस है ना, 1 महीने का है तो उसके 5,000 होंगे।